ये जी हिफाजती बंद को बांधने की कोशिश हुई है जनाब। ये देखें पानी तो आ रहा है, गेट है कि कुछ नहीं करता। ये देखें जी, ये बांस लेके आए। हाँ जी उस्मान गनी, क्या सूरत हाल है? की सूरत हाल है? ये देखें जी, कटाव पड़ चुका है, बिल्कुल बांध नहीं बांध रहा। अच्छा तो ये हुण पानी तो डूंगा हो गया? बिल्कुल पानी बड़ा ज्यादा डूंगा हो गया और पानी की स्पीड बड़ी ज्यादा है। आगे को आबादी है, तकरीबन 2000 घर की आबादी है, सारी तबाह हो गई है, बर्बाद हो गई है। कोई इतने हुकूमत का कोई नहीं बंदा आया, नुमाइंदा नहीं आया, कोई इंतजामिया तो कोई हेल्प नहीं की गई, इंतजामिया नहीं आया। आमदन फर्जी वो कोई तंबू लाते ते रोटी खाते तो फर्ज किया, सामान थोड़ा जिहा रखा, फोटो सेशन किया, फिर चले गए। कितना बंद टूटा है, इतना कितनी आबादी मुतासर हो सर? तकरीबन 2000 आबादी मुतासर हो जाए। 2000 छोटी बड़ी बस्तियाँ, छोटी बस्तियाँ सारी तबाह, बिल्कुल सारी तबाही हो गई है। कोई नहीं जी, मियां आतर साहब ने तो बड़ी हिम्मत मारी है, उसको जदोजहद इतनी की थी, आवाम दे नाल को बेतहाशा जदोजहद की है। लेकिन अंदर वांस ला था, वांस ला थले ये बड़ा ज्यादा गहरा हो गया, ला तो सही है जी, वांस ला रहे ने कोशिश। ओए अल्लाह, यानी वांस भी थले नहीं लग रहा। कोशिश की थी कि बंद जाए, टूटे बंद दिता जाए, लेकिन मुश्किल काम नजर आ रहा है। तो बारिश भी शुरू हो गया, देखो जी बारिश भी शुरू हो गई जनाब। तो यार देखो लोग, भाई लोग सारे आए दोस्त बेली, लेकिन बड़ा मुश्किल सूरत हाल है जी। शदीद बारिश जी शुरू हो चुकी है जी, बंद जड़ा है